ओह नो। हेलो दोस्तों, देखो हमारी सभी टॉय अभी एक जगह इकट्ठा हुई है, एक एक करके आगे जाएगी। वाह, येलो डम्फर चलने के लिए तैयार है अब। ओह नो, डम्फर गिर गया गड्ढे पे। ओहो, मेरा ब्रेक फेल हो गया। नो नो। ओहो, हेल्प मी, somebody help me, please। नो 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 नो, देखो कितनी सारी गाड़ियां गड्ढे में गिरी हुई है। अब मुझे इसे बचाना पड़ेगा। अब मैं इस गाड़ियां का हेल्प करूंगा। ओहो, कैसे हेल्प करें, बहुत ही गड्ढे में है ये सब गाड़ियां। वाह, येलो कलर का क्रेन बाहर निकल रहा है, देखो। वाह। वाह, येलो कलर मिक्सर मशीन को बाहर निकाला जा रहा है। वाह। वाह, येलो कलर के डंपर को भी बाहर निकाल दिया गया है। वाह। ओहो, सामने बहुत ही गहरा गड्ढा है, पीछे लिया जाए गाड़ी। ओह नो, रुक जाओ, पीछे लो गाड़ी, पीछे लो। बहुत ही गहरा गड्ढा है, कितना सारा पानी भरा है इस पे। किसी को हमें हेल्प के लिए बुलाना पड़ेगा। ओहो, कैसे आगे जाएंगे हम। देखें कि कौन आता है हेल्प के लिए। नो नो। ओहो, अब यहाँ से आगे जाने के लिए हमें ब्रिज का कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। वाह। देखो दोस्तों, हमारा ब्रिज अब तैयार हो चुका है। सभी गाड़ियाँ आराम से क्रॉस हो रही है ब्रिज पे। वाह, ब्रिज तैयार हो गई है। वाह। वाह, देखो देखो, पूरी गाड़ियाँ ब्रिज से एक साथ क्रॉस हो रही है दोस्तों। वाह। तो दोस्तों, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे।